अरे मालकिन मालकिन, जल्दी से इस कैंडी को उठा कर रख लो, चुटकू के हाथ तो गंदे हो चुके हैं। अरे वाह चुटकू, क्या बात है, ये देख तेरा तो देसी जुगाड़ लग गया, ये तो बढ़िया है। अरे वाह क्या बात है चुटकू, ये देख, ये तो बहुत ही सॉलिड जेली कैंडी है, तो मजा ही आएगा।